सच्चा इंसान क्यों सबसे ज्यादा परेशान होता है? ये 4 बातें हमेशा याद रखें। 1. सच्चा इंसान कभी धोखा देना नहीं जानता। वो जैसा होता है वैसा ही सामने आता है, लेकिन दुनिया उसकी सच्चाई को कमजोरी समझ लेती है। 2. वो हर बात दिल से महसूस करता है। उसे दिखावा करना नहीं आता, इसलिए छोटी छोटी बातें भी उसे गहराई से चोट दे जाती हैं। 3. सच्चा इंसान दूसरों की खुशी में अपनी खुशी ढूंढता है, लेकिन अक्सर लोग उसकी अच्छाई का फायदा उठाने लगते हैं। 4. सच्चाई की जीत देर से होती है। सच्चा इंसान भले ही कुछ समय अकेला रहे,